मेरे होठ जो खुले तो तेरा नाम आवे, पहले तेरी याद फिर राम आवे। मन ने मेरा तन मेरी जिंदगी बना दी, मेरी जिंदगी किते ते तेरे काम आवे। तू ना जो कवे तो मेरी ना से, हाँ जो कवे तो मेरी हाँ से। जिसकी मैं बात कोई टाल को नहीं सकता वा, और कोई को न मेरी माँ से। मेरी माँ मेरा रब, मेरी माँ मेरा राम, मेरी माँ मेरा शहर। किस्सा इश्क का बड़ी लंबी कहानी है। मैं किसी गैर से नहीं हारा, किसी अपने की मेहरबानी है। किसी की कोई गलती नहीं है यार, शायद ना मैं इंसान ही ऐसा हूँ। मैं किसी की कितनी भी केयर कर लूँ, कितना भी टाइम दे दूँ उसको, पर सबको मेरे से दूर ही जाना है। इश्क के मुश्क ने तुझे दुनिया से रिहा कर दिया, ऐसे पाकर मुझे खो दिया तूने, मुझे मुझी से जुदा कर दिया।